अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी बाइक का रैम टेढ़ा क्यों चल रहा है? क्योंकि हमारी गाड़ी में आ चुका है टल। तो इस टल को कैसे ठीक करते हैं मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर अपनी बाइक से व्हील को निकाल कर यहाँ पर पुरानी जो इसकी तारें हैं वो रिम से अलग हो जाएंगी। तो यहाँ पे अभी ये तारें सभी निकाल कर दोनों हिस्सों को अलग कर लेता है। अलग करके फिर ये मेरे पास फ्रेम आ जाता है। यहाँ पर फ्रेम देखे खाली हो चुका है। यहाँ पर अभी इसके ऊपर नई चीजें लगेगी। तो यहाँ पर इसकी नई तारें आ चुकी हैं, जो ये नई तारें बाइक के ऊपर लगा रहा है। तो यहाँ पर ये सभी तारें यहाँ पे अभी फिक्स हो चुकी है। फिक्स होकर ये फिर ये रिम के ऊपर लगेगी। रिम के ऊपर लगते ही फिर ये मशीन के ऊपर चढ़ाएगा और इसको सीधा करेगा। तो यहाँ पर अभी ये देखें रिम आ चुका है। रिम के ऊपर ये अभी एक एक तारों को सेट करेगा ध्यान से और फोकस से। यहाँ पर इसके नट भी आ चुके हैं। तो यहाँ पर नट काबले अभी लगाएगा। तो पहले तारों को लगा लेता है, फिर ये अभी इन स्लॉटों में फिल करेगा इन सभी चीजों को। यहाँ पर तारें सभी की सभी लगते हुए नजर आ रही है आप लोगों को। एक एक करके ये ध्यान से लगा रहा है। तो इनका फोकस भी काफी अच्छा होता है। यहाँ पर हमें भी कुछ अच्छा सीखने को मिल जाता है, तो दिल भी खुश हो जाता है देखकर। यहाँ पर ये अभी इसकी सभी तारें सेट हो चुकी है। अभी सेट करके सही माने इनको टाइट करके यहाँ पर ये लेके जाएगा मशीन के अंदर। जैसे ही मशीन के अंदर ले जाएगा फिर यहाँ पर उनको सीधा करेगा, फिर उनके लेवल को निकालेगा, उन चीजों को निकालेगा जो हमने सोची भी नहीं होती। तो यहाँ पर ये सभी तारे लगकर अभी मशीन के ऊपर चढ़ चुका है। तो मशीन के ऊपर चढ़ते ये अभी टल देखे निकाल रहे बाइक। ये देखे रिम जो है ना ये अच्छे से नहीं घूम रहा है, ये रोटेट हो रहा है, लेफ्ट राइट रोटेट हो रहा है। इससे हमारी जान को भी खतरा होता है और हमारे माल यानी हमारी गाड़ी को भी खतरा होता है। तो ऐसी चीजें जल्दी बनवा ली जाए, क्योंकि ये वो सवारी है जो चले अच्छी ठहरे बुरी। तो यहाँ पर ये देखे लेवल निकाल कर सभी चीजों को अच्छे तरीके से सेट कर रहा है। तो यहाँ पर मैं देखकर हैरान हो रहा था ये कैसे सेट कर रहा है, मुझे तो समझ भी नहीं आ रही थी। यहाँ पर अभी टल निकल चुका है, तो रिम बाहर आ चुका है। यहाँ पर ये टायर को इसने चेक करा कि कहीं ये टायर के अंदर कोई कील वगैरह तो नहीं है। अभी ये इसने टायर को रिम के ऊपर रख दिया। अभी इसके अंदर ट्यूब डालेगा। ट्यूब से पहले एक ऊपर इसके नीचे लेयर आती है वो डालकर अभी ये ट्यूब को यहाँ पर पूरी लगा देता है। ट्यूब को लगाते ही अब ये ऊपर रिम के चढ़ा देता है। तो रिम के ऊपर भी पूरा टायर लगाने के बाद यहाँ पर ये देखता है कि टायर पूरा लग चुका है कि नहीं। फिर इसे काबले ले आता है, फिर इसे टाइट करता है, अंदर की तरफ लेता है, ऊपर वाली लेयर अंदर कर लेता है। अंदर जैसे भी हो जाती है तो फिर यहाँ पर ये टायर ले आता है बाइक के पास। तो यहाँ पर लेदर पड़े हुए थे, जो 4 लेदर थे, एक लग चुका है। यहाँ पे अभी दूसरा उठाएगा। व्हील को क्या ही घुमाया उस्ताद ने, अभी ये दूसरा लग चुका है। तो फिर घुमा कर ये तीसरा लगाता है। ऐसे ही देखते देखते ये चौथा भी लगा देता है। तो यहाँ पर अभी ये जो टायर है ना ये अभी बैग के ऊपर रख देगा। तो उससे पहले ये लेदर इससे गिर जाता है, वो लेदर सेट करता है यहाँ पर। फिर अच्छे से देखता है कि यहाँ पर इसका लेवल कैसे निकलेगा। तो चीजों को देखकर ये बाइक के ऊपर चढ़ा देता है। यहाँ पर ये देखे टायर काफी अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है और इससे यार हमें खतरा भी नहीं होता। ऐसी चीजें जल्दी बाइक के लिए करवा लेनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना। तो अभी ये अच्छे तरीके से ये देखे फिक्स कर रहा है और अच्छे तरीके से फिक्स करने के बाद ये नटों को चढ़ाकर यहाँ पर टाइट कर देता है। ये देखे अभी कील डाल रहा है ताकि टायर के अंदर मजबूती बनी रहे। जो इसका कील नेचुरली होता है वही डाल रहा है। और डालने के बाद अब ये इसकी फिटेज भी चेक करेगा और इन काफी अच्छी चीजों को चेक करेगा जो हमने सोची भी नहीं होती। यहाँ पर ये देखे काबला लगा देता है, नीचे रेंच भी आ रखे है। तो अभी ये रेंच वगैरह को भी लगा देगा। तो यहाँ पर ये पूरी मेरी मुकम्मल बाइक बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो यार कमेंट में आकर जरूर बता देना। अल्लाह।